કમોસમી વરસાદમાં જ પાલિકાની પોલ ખુલી સચિન જીઆઈડીસી વિસ્તાર થોડા મહિના પહેલા બનાવેલ રસ્તો સંપૂર્ણ બેસી ગયો કમોસમી વરસાદમાં જ પાલિકાની પોલ ખુલી થઈ સચિન જીઆઈડીસી વિસ્તારમાં થોડા મહિના પહેલા બનાવેલ સંપૂર્ણ રસ્તો બેસી ગયો વરસાદના કારણે અવરજવર કરી લેલા લોકોએ બહાર હાલ આખીનો સામનો કરવો પડ્યો રસ્તો બેસી જવો અને સંપૂર્ણ રસ્તા પર ખાડાઓનો સામ્રાજ્ય જોવા મળ્યો હતો तंत्री बेदरकारी ने ने हालाकी पड़ी सारो रस्तो बना द्वारा करोटा ट्रको पसार सिंह बिहार के रहने वाला हूं मैं यहां सिरजी में रहता हूं मैं पांच साल से रहता हूं रोड की ऐसी हालत हो गई है नया रोड बना हुआ है और रोड की ऐसी हालत हो गई है पता नहीं इसमें मटेरियल सही है नहीं है समझ में नहीं आता है मेरी आवाज अगर सरकार तक जाए तो कम से कम इस पर ध्यान दे हाँ जनता के बारे में सोचें ना यहाँ स्कूल है ना ही रोड है और ना ही पाइपलाइन पानी का है मैं मांग करूँगा सरकार से कि पानी होने का भी व्यवस्था हो पानी भी यहाँ अच्छा मिलता नहीं है बाहर से खरीद के लोग रहते हैं तो हम यहाँ रहते हैं सरकार के माध्यम से ये कहना चाहेंगे कि यहाँ पर राशन कार्ड वोटर लिस्ट सब कुछ बनना चाहिए ताकि सरकार को सहयोग हम करें और सरकार हमको सहयोग करे थैंक यू संतराम प्रजापति यहाँ सचिन एरिया में ये श्रीजी विस्तार का एरिया है गजेरा स्कूल से श्रिजी से लेके साईं साई भूपत और अशोका इंटरनेशनल स्कूल के पास का रोड है बहुत ही बुरा हाल है इस रोड का और तीन चार महीने ही हुए हैं ये रोड को बने हुए यहाँ पे जगह जगह गड्ढे पड़ गए हैं कई बार गाड़ी पलटी मार चुकी है और कई लोग इसमें गिर चुके आप देख लीजिए सामने से हालत यहाँ पे बहुत बुरा हाल है रोड रास्ते का